हेलो एवरीवन, वेलकम टू डीके बीएमएस इलेक्ट्रिकल। आज मैं बात करूंगा बीएमएस ऑपरेटर का इंटरव्यू में क्या क्या सवाल पूछा जाता है। तो सबसे पहले ये जानकारी होना चाहिए, आपका इंटरव्यू जो देने जा रहा है वहाँ पर आपका जो प्रोजेक्ट है, आपका बिल्डिंग है, उसमें बीएमएस में क्या क्या इंक्लूड है। यदि आपका बीएमएस में खाली एचवीएसी इंक्लूड है तो आपको एचवीएसी का नॉलेज लेके जाना पड़ेगा। और यदि आपका बीएमएस में बहुत सारा जैसे फायर अलार्म, पब्लिक एड्रेस सिस्टम, एक्सेस कंट्रोल सिस्टम, डाटा हो गया, सीसी कैमरा हो गया, इलेक्ट्रिकल हो गया आपका, फिर आपका प्लम्बिंग सिस्टम, जो ये सारा चीज़ यदि आपका बीएमएस सिस्टम में इंक्लूड रहता है, आपका सारा चीज़ का नॉलेज लेके जाना पड़ेगा। जैसे अभी मैं काम कर रहा हूँ आपका 30 फ्लोर वाला बिल्डिंग में, 30 फ्लोर का 2 बिल्डिंग है और एक 8 फ्लोर का एक बिल्डिंग है जो सर्विस बिल्डिंग है। उसमें आपका कूलिंग टावर, चिल्लर का जितना भी आपका पंप वगैरह जितना भी है बड़ा बड़ा जो उस सर्विस बिल्डिंग में रहता है, इसलिए उसको अलग से रखा गया है कि मतलब एक सर्विस बिल्डिंग है, 2 आपका मेन बिल्डिंग हो गया जहाँ पर वर्कर रहेगा, काम करेगा। वहाँ पर आपका कोई भी आपका दिया हुआ नहीं है, इंक्लूड नहीं है कुछ भी कि कूलिंग टावर हो गया, चिलर प्लांट हो गया, ये सब वहाँ पर कुछ भी नहीं। चिलर प्लांट हो गया, कूलिंग टावर जो है ये अलग से रखा गया बिल्डिंग में, सर्विस बिल्डिंग एक बनाया गया है। तो ये आपका सर्विस बिल्डिंग, यहाँ पर देखिए कूलिंग टावर आपका कम से कम 18-19 पीस दिया हुआ है, ऊपर से क्लियर दिखाई देता है। बायां तरफ और भी है और दाहिना तरफ जो बिल्डिंग है आपका ये आपका 30 फ्लोर का है। तो ये आपका दाहिने तरफ जो आपका बिल्डिंग दिख रहा है ये भी आपका 30 फ्लोर का है। तो वो जो फ्लोर है 30 फ्लोर का और मैं जिस बिल्डिंग में हूँ ये भी 30 फ्लोर का। तो दोनों बिल्डिंग को एक ही आपका जो सर्विस बिल्डिंग है वहाँ कूलिंग टावर, चिलर प्लांट पूरा सारा चीज़ रहेगा। और नीचे में आपका जो अंडरग्राउंड होके आपका जो HVAC का एयर हैंडलिंग यूनिट, आपका FC हो गया, फिर HRW, CSU जो भी यूनिट है, चिलर का इनलेट आउटलेट पाइपलाइन हमारा इस बिल्डिंग में आएगा। तो अभी देख लीजिए जो ब्लू कलर का दिख रहा है ये आपका सर्विस बिल्डिंग में एक आपका वर्क स्टेशन रहेगा। 2 जो बिल्डिंग है उसमें दोनों में अलग अलग, एक ही में दोनों नहीं होगा। एक बिल्डिंग में एक आपका वर्क स्टेशन रहेगा, दूसरा बिल्डिंग में एक वर्क स्टेशन रहेगा। तो 3 बिल्डिंग है तो 3 यहाँ पर बीएमएस ऑपरेटर का रिक्वायरमेंट रहेगा। तो इस तरह का प्रोजेक्ट में यदि आप इंटरव्यू देने चाहते हैं तो ये सारा चीज़ की आपको नॉलेज रखना होगा। सबसे तो फायर अलार्म का ये थोड़ा बहुत जानकारी होना चाहिए। फिर एक्सेस कंट्रोल सिस्टम का, अगर ट्रिपिंग हो गया बिल्डिंग तो एक्सेस कंट्रोल अनलॉक होना चाहिए तुरंत, ये भी इंक्लूड रहता है बहुत सारा प्रोजेक्ट में, लेकिन ये लिया नहीं जाता है। तो कोई स्थिति में यदि आपका HU में या फ्लोर में धुआं आ जाता है तो आपका HU में आ गया तो सप्लाई डक्ट में जो है आपका डिटेक्टर इंस्टॉल रहेगा और आपका डोल स्टेटर या स्टार डेल्टा VFD वाला जो पैनल है उसको ट्रिप कर देगा। इसके लिए मैं पहले कुछ दिन पहले क्वेश्चन आया था कि ये ट्रिप कर जा रहा है बार बार, तो धुआं भर जाएगा तो आपका HU रन नहीं करेगा। तो ट्रिपिंग के लिए उसको पहले आपका फायर अलार्म पैनल को रीसेट करना पड़ेगा। उसके बाद आपका फिर कुछ मतलब धुआं जब आपका क्लियर हो जाएगा तब फिर ये आपका ऑन होता है। नहीं तो ऐसे मैन्युअली आप करना चाहेंगे तो बहुत इसमें बीएमएस ऑपरेटर को समस्या होता है क्योंकि आइडेंटिफाई नहीं रहता बहुत सारा चीज़। तो इससे भी बचने के लिए यानी कि जो उस स्थिति में आपका एग्जॉस्ट फैन ऑन हो जाएगा और जो यूनिट उसमें कोई बंद करना चाहते हैं तो बंद हो जाएगा। यानी कि अगर धुआं वगैरह फ्लोर में भर गया या कोई रूम पे भर गया तो एग्जॉस्ट फैन ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा। यदि आपका पावर चालू रहेगा तो अगर आग लग जाएगा, इसे मतलब ज़्यादा कोई चांस एकदम मतलब नहीं के बराबर होता है, ऐसा मतलब नहीं रहता। इतना सारा चीज़ इंक्लूड रहता है। फायर हाइड्रेंट अगर आग लग गया तो ऑटोमेटिकली आपका जो स्प्रिंकलर लगा हुआ रहता है वो रिलीज हो जाता है। और आग लगने से पहले धुआं, जैसे हम लोग का फायर अलार्म सिस्टम में स्मोक डिटेक्टर लगा हुआ है तो धुआं लगने से तुरंत अलार्म आ जाएगा। तो मतलब इन्फॉर्मेशन पूरा बिल्डिंग का लोगों को हो जाता है, हुटर बजने लगता है, फिर स्पीकर बोलने लगता है, तो इन्फॉर्मेशन सभी लोग को हो जाता है, सभी लोग अलर्ट हो जाता है और जो जितना भी एक्सेस आपका डोर है ऑटोमेटिक अनलॉक हो जाता है। और लिफ्ट जो है, लिफ्ट ट्रिप होने के बाद ग्राउंड फ्लोर में सीधा चला जाता है। लेकिन ये सारा काम जब आप बीएमएस में इंक्लूड करेंगे, जोड़ेंगे तभी होगा, नहीं तो फिर आपका जहाँ पर आपका लिफ्ट है वहीं खड़ा हो गया तो वो लोग फंसा हो रहेगा। लेकिन ये सिस्टम आप लिफ्ट वाला भी करके रख दिया कि मतलब ट्रिप होते ही नीचे जाएगा। और जैसे लिफ्ट का बहुत सारा स्टेटस बीएमएस में नहीं लिया जाता है, मतलब बनाता ही नहीं है कि लेता नहीं, ये जानकारी है नहीं। लेकिन बीएमएस में ये सारा चीज़ है कि ओपन क्लोज अप डाउन कौन फ्लोर में है आपका, ये सभी चीज़ बीएमएस में शो करता है, दिखाता है। लेकिन वो सारा चीज़ लेंगे आपका क्लाइंट तभी तो दिखाएगा ना। अब क्या है कि मतलब भारत ऐसा देश है कि मतलब एक रूम पे बहुत घर में एक बल्ब में काम चलाता है और एक रूम पे बहुत घर में आपका फॉल सीलिंग एरिया बना दिया। तो जैसे शॉप वगैरह में जाते हैं तो वहाँ फॉल सीलिंग में बहुत सारा लाइट दिया जाता है। तो ऐसे ही है, मतलब यहाँ इतना बड़ा प्रोजेक्ट है तो आपका बहुत सारा चीज़ इंक्लूड कर देता है वहाँ, तभी आपका काम करेगा। बहुत सारा होटल हो गया, एयरपोर्ट हो गया, एस्केलेटर लगा हुआ तो उसका भी स्टेटस बीएमएस में शो करता है। लेकिन भारत है ये मतलब एस्केलेटर लगा हुआ है, वहाँ हमारा केबल पहुँचा हुआ है, लेकिन एस्केलेटर वाला का पास पॉइंट नहीं है या क्लाइंट को रिक्वायरमेंट का ज़रूरत नहीं है।
हम लोग क्या करते हैं, पूरा समरी में डिटेल्स पहले लिख देते हैं और केबल पहुंचा कर रख देते हैं पैनल के पास एंट्री करके। अब उनका पास व्यवस्था नहीं है तो केबल का पैसा तो हम लेंगे। जो आयो मॉडल लगाया है और कॉन्फ़िगरेशन, ये सारा चीज़ जो है आपका सब कुछ इंक्लूड करके क्लाइंट से पैसा ले लेते हैं। ये हम लोग ले ही लेते हैं, माने कि हम लोग क्या मतलब जो मतलब वेंडर जो है वो ले लेता है, तो खाली उसको मिलता नहीं है, क्योंकि लिफ्ट वाला को नहीं बताएंगे कि ये हमको चाहिए BMS सिस्टम है, तब तो बना कर देगा। और बनाने में मतलब उतना कुछ ज़्यादा खर्चा नहीं आएगा, लेकिन उसको पहले ही बताना पड़ेगा, बाद में बोलेंगे अलग से पैसा आपको देना पड़ेगा, क्योंकि उसके लिए फिर रीवायरिंग करेगा और पैनल एक एक्सटर्नल इंस्टॉल कर देगा कि वहाँ से आपको स्टेटस मिलेगा। बहुत सारा उसमें रिले लगा देगा स्टेटस निकालने के लिए। और ये सब मतलब आप मतलब लिफ्ट वाला जो टेक्नीशियन है इलेक्ट्रिकल वाला, वो आसानी से कर सकता है बाद में भी चाहे तो, या अलग से केबल डाल लिया, जितना स्टेटस चाहिए वहाँ से आइडेंटिफाई करके निकाल लेते हैं। लेकिन भारत में ये अभी तक मैंने कोई भी जगह में इंस्टॉल नहीं किया हूँ कि लिफ्ट का स्टेटस, एस्केलेटर का स्टेटस कहीं पर नहीं है, कहीं पर नहीं है। 8 कोर का केबल डालते हैं हम लोग 4 स्टेटस के लिए, ओपन क्लोज और अप डाउन, ओपन स्टेटस क्लोज स्टेटस डोर का। और उसके बाद हो गया अप डाउन, अप जा रहा है कि डाउन जा रहा है, ठीक है। फिर इसमें और भी आप अगर चाहेंगे कि फ्लोर आपका ज़्यादा है 10 फ्लोर का, तो 10 फ्लोर का जो कौन फ्लोर में है तो उसका भी ले सकते हैं अगर बनाएंगे तो, ये भी हो सकता है। क्योंकि आपका लिफ्ट जो है कौन फ्लोर में है अभी, तो उसका पास तो जानकारी रहता है ना, उसका जो आपका डिस्प्ले है यानी कि जो बताता है कि अभी 3 फ्लोर पहुंचा है, तो वो भी BMS में इंक्लूड मतलब जोड़ सकते हैं, लेकिन वो पैनल को वायरिंग करना पड़ेगा, उस तरह से मॉडिफाइड करना पड़ेगा तब। और मुझे लगता है ये सब सारा चीज़ जो है अभी रिक्वायरमेंट नहीं होगा, क्योंकि अच्छा बहुत सारा मेरा जो BMS में वीडियो देखते हैं तो गोल्फ वगैरह में है, गोल्फ का लोग देखते हैं। वैसे यूरोप कंट्री हो गया और अमेरिका, ये सब में तो हिंदी चलता नहीं है, और ज़्यादा हम लोग इंडिया का आदमी उधर है नहीं, और है तो BMS में काम नहीं करता होगा, तो इसलिए हमको लग रहा कि मतलब गोल्फ का लोग तो देखते हैं। ऐसे तो मतलब ग्रुप में तो जानकारी तो ही है। और यूरोप ये सबसे मतलब बाकी और कौन कौन देश है, जैसे केनिया क्या क्या नाम है, तो वहाँ से देखते हैं लोग, तो जानकारी हमको मिल जाता है। तो ऑपरेटर इंटरव्यू के लिए सबसे पहला जो सवाल होगा, 1 नंबर जो सवाल है आपका, BMS में कौन सा सॉफ्टवेयर इस्तेमाल करता है, 1 नंबर सवाल। उसके बाद BMS में क्या क्या कंट्रोल कर सकते हैं, उसके बाद आपका BMS में मॉनिटरिंग क्या क्या कर सकते हैं, BMS में स्टेटस हम लोग क्या क्या ले सकते हैं। तो ये 4 सवाल आपको जरूर पूछेगा। तो इसके लिए मैं ऑलरेडी बहुत वीडियो बना दिया हूँ, सॉफ्टवेयर के बारे में जानकारी दिया हूँ, आपका स्टेटस, मॉनिटरिंग, कंट्रोल, ये सभी चीज़ में ऑलरेडी मैं वीडियो बना दिया हूँ प्रैक्टिकल तरीक़े से, क्योंकि मैं टेक्नीशियन हूँ, तो टेक्नीशियन वाला पूरा प्रैक्टिकल तरीक़े से जानकारी दिया हूँ। अब बात कर लेते हैं BMS का सेट पॉइंट क्या होता है, BMS का ऑटो मैनुअल क्या होता है। तो BMS में सबसे पहले कंट्रोल क्या क्या कर सकते हैं। तो कंट्रोल जितना है आपका, जैसे मोटर वाला हो गया, 3 फेज वाला जितना भी मोटर है सभी को आप कंट्रोल कर सकते हैं, और सिंगल फेज वाला यानी कि 220 वाला कोई मोटर है तो उसको भी कंट्रोल कर सकते हैं। और 24 वोल्ट वाला जो छोटा मोटर होता है, जैसे वाल्व हो गया, डंपर एक्चुएटर हो गया, ये जो छोटा छोटा मोटर लगा हुआ होता है तो इसको भी हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये कंट्रोलिंग बात हो गया। अब इसमें देख लीजिए चिल्लार हो गया, चिल्लार में मोटर लगा हुआ रहेगा, प्राइमरी पम्प, सेकेंडरी पम्प, कूलिंग टावर, ये सभी में मोटर लगा हुआ है। फिर उसके बाद आते हैं आपका जो HU है, FCU हो गया, HRW हो गया, CSU हो गया, CHU हो गया, FHU हो गया, ये सभी में मोटर लगा रहता है। तो सभी को हम लोग को ऑन करना है, यानी कि कंट्रोल करना है। ऑन करना है तो सभी जितना मोटर है उसको हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं, यानी कि ऑन कर सकते हैं। उसके बाद क्या है कि स्टेटस कैसे ले सकते हैं। तो स्टेटस आपका जैसे पैनल का कोई आपका मोटर लगा हुआ तो उस पैनल में आपका जैसे डोल स्टेटर पैनल है तो 3 स्टेटस हम लोग ले सकते हैं, ऑटो, मैनुअल और ट्रिप। तो पैनल ऑन है कि नहीं ये तो ऑन ऑफ स्टेटस बताएगा। अगर ऑटो में चल रहा है कि मैनुअल है, तो हमारा BMS सिस्टम में रहेगा तो ऑटो में रन होता है, तो ऑटो में रहेगा तो ऑटो तरफ बताएगा। और ओवरलोड या ओवर करंट किसी अन्य वजह से ट्रिप हो जाता है तो ट्रिप का अलार्म भी हम लोग का BMS सिस्टम में शो करता है। लेकिन इतना बताने का आपको ज़रूरत नहीं है, कंट्रोल हो जाता है कि कोई भी आपका 3 फेज वाला मोटर हो, 220 वाला हो या 24 वोल्ट वाला जो है मोटर जितना है, कंट्रोल यानी कि कमांड हम लोग दे सकते हैं और स्टेटस उसका ले सकते हैं। ये हो गया स्टेटस और ये कमांड दोनों हो गया। जो DO पॉइंट होता है कमांड और DI पॉइंट होता है स्टेटस, तो ये 2 हो गया। उसके बाद आते हैं मॉनिटरिंग करना, यानी कि जैसे मॉनिटरिंग करना सबसे पहले क्या कि मॉनिटरिंग यानी कि जैसे आपका फील्ड में आपका कोई मीटर लगा हुआ है, BTU मीटर, आपका एनर्जी मीटर हो गया। उसके बाद आपका VAB, VFD या थर्ड पार्टी कोई भी आपका लगा हुआ मीटर, जैसे RRS पैनल का या WLD पैनल का थर्ड पार्टी, उसका सॉफ्ट इंटीग्रेशन जो है इसमें हम लोग मॉनिटर कर सकते हैं, यानी कि उसका रीडिंग जो है क्या स्थिति है उसका देख सकते हैं। VFD के जैसे कम्युनिकेशन दिया हूँ हम लोग थर्ड पार्टी का, तो उसका जैसे करंट, वोल्टेज, एम्पियर, पावर कंजप्शन जो है ये हम लोग देख सकते हैं। वैसे ही आपका BTU मीटर का जितना जाएगा आपका पैरामीटर जो है
शो कर सकता है, यानी कि पैरामीटर क्या होता है ये भी आप बता सकते हैं। पैरामीटर में क्या क्या शो होता है, पैरामीटर जो है यही है, बीएफडी पैरामीटर, उसके बाद बीएबी पैरामीटर, बी2 पैरामीटर, एनर्जी मीटर का पैरामीटर, तो ये सारा चीज़ पीएमएस सिस्टम में शो करती है। इसमें हम लोग क्या है कि मतलब कंट्रोल वाला कोई सिस्टम है, मॉनिटरिंग, यानी देख सकते हैं वहाँ का। जैसे हम लोग का घरों में जो डिजिटल मीटर है इलेक्ट्रिकल वाला, तो उसी तरह का मीटर लगा हुआ रहता है आपका इलेक्ट्रिकल पैनल में, एनर्जी मीटर। तो मैनुअल हम लोग पुश बटन वहाँ दबा के चेक करते हैं जो आपका घर में लगा हुआ है हम लोग का। यहाँ पर क्या है कि मतलब बीएमएस सिस्टम में हम लोग सारा चीज़ देख सकते हैं कि जगह में वोल्टेज, करंट, एम्पियर, पावर कंजप्शन, सभी चीज़ हम लोग देख सकते हैं। रेड, ब्लू, येलो तीनों का अलग अलग तरह का वोल्टेज और करंट कितना जा रहा है, सभी चीज़ हम लोग पीएमएस सिस्टम में देख सकते हैं। वैसे ही आपका वीएफडी का भी, और उसके बाद जो है आपका बी2 मीटर हो गया, फिर आपका वीएबी हो गया, फिर यदि आप यूपीएस लेते हैं तो यूपीएस का भी, जो भी आप इसमें जोड़ेंगे थर्ड पार्टी वाला पैरामीटर सभी शो करता है। तो ये मॉनिटरिंग हो गया। आप और भी कि मतलब आपका बताएगा कि फील्ड में आपका एचयू में कोई आपका सेंसर काम नहीं कर रहा है तो आप क्या करेंगे, ये सबसे बड़ा सवाल होता है कि फील्ड में कोई आपका एचयू बंद हो गया, अचानक बंद हो गया तो आप क्या करेंगे। ये कैसे आता है कि बंद हो गया तो क्या करेंगे। अभी हम यदि जाएंगे टेक्नीशियन है और बीएमएस ऑपरेटर के लिए जॉब के अप्लाई करने चाहेंगे तो मैं बोलूँगा मैं खुद जाऊँगा, देखूँगा, क्योंकि मुझे आइडिया है कि इसे हम ठीक कर सकते हैं। अगर डोल स्टेटर पैनल में कुछ फॉल्ट हो गया या और कुछ हो गया तो उसको हम ठीक कर सकते हैं। इनपुट, आउटपुट, वोल्टेज, करंट, एम्पियर में कुछ मतलब जो भी है हम सारा चीज़ मल्टीमीटर वगैरह, क्लैंप टेस्टर वगैरह सब ले जाके सब कुछ चेक करके ठीक कर सकते हैं। लेकिन ऐसा कुछ हमको बताना नहीं, हमको इस तरह का बिल्डिंग में आगे का जो सुपरवाइजर है उनको इन्फॉर्मेशन देना है कि एचयू बंद हो गया और नहीं हो रहा है पीएमएस सिस्टम में। तो उन्होंने आगे का प्रोसेस बताया कि जाइए उस एचयू पर, वहाँ पर जाके देखिए, मैनुअल में ऑन कीजिए, या जो वो बताएगा उनको आपको पालन करना पड़ेगा आगे में, या उनको जानकारी नहीं तो सीनियर इंजीनियर से पूछताछ करेगा। हम लोग को क्या है कि आप ऑपरेटर के लिए जाएंगे तो क्वेश्चन आपका बोलेंगे, सीनियर जो सुपरवाइजर है उनको इन्फॉर्मेशन कर देंगे, बस ये सबसे महत्वपूर्ण सवाल है। उसके बाद ये हो गया आपका एचओ हो गया, सेंसर हो गया। इस तरह का कोई अगर सेंसर काम नहीं कर रहा है, इसमें भी आपको सुपरवाइजर को ही बताना है। कोई भी आपका फॉल्ट होगा, कुछ काम नहीं कर रहा है तो वहाँ पर आप मिस्त्री नहीं बनने का, ठीक है, टेक्नीशियन बनने का कोशिश नहीं कर रहा। बीएमएस ऑपरेटर है, आपको खाली बैठ के वहाँ का सारा शेड्यूल, सारा चीज़ ऑन ऑफ करना, शेड्यूल देखना, यही सब काम है। आपको वहाँ पर छुरी कैंची लेके जाके लहसुन, प्याज, अदरक नहीं काटना है, आपको खाली इन्फॉर्मेशन देना है सुपरवाइजर को, ठीक है। कोई भी आपका फील्ड में सेंसर खराब हो गया तो इन्फॉर्मेशन दीजिए सुपरवाइजर को। पैनल, कोई भी आपका यूनिट बंद हो गया अचानक तो इन्फॉर्मेशन दीजिए सुपरवाइजर को। सेंसर खराब हो गया, इन्फॉर्मेशन दीजिए सुपरवाइजर को। आपका काम है वहाँ पर बीएमएस सिस्टम को ऑपरेटर करना, आपको इधर उधर जाने का नहीं है, क्योंकि आप मतलब ऑपरेटर के लिए अप्लाई किया है। और भी सवाल जैसे कि फायर अलार्म सिस्टम के बारे में थोड़ा जानकारी ले लीजिएगा कि फायर अलार्म सिस्टम क्या है, कैसे वर्क करता है। ऐसे में फायर अलार्म सिस्टम के बारे में जानकारी दे दिया हूँ। और पीए का भी थोड़ा बहुत नॉलेज रख लीजिएगा, एक्सेस कंट्रोल सिस्टम का भी नॉलेज रख लीजिएगा, सीसी कैमरा का मॉनिटरिंग वगैरह कैसे होता है ये भी नॉलेज ज़रूरी है, क्योंकि एक्सेस रहेगा तो एक्सेस का जो कार्ड होता है, नया कोई आदमी आया वो काम करने के लिए उस बिल्डिंग में, तो उसका कार्ड बना के आपको देना पड़ेगा, तो इसलिए एक्सेस का भी नॉलेज। लेकिन ये सारा जानकारी बाद में आपको वहाँ पर सीनियर इंजीनियर बता देगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। और जैसे मोटर को हैंड्स एंड ऑटो या ऑटो एंड मैनुअल कैसे मतलब रन करता है ये जानकारी होना चाहिए। और आपका कम्युनिकेशन, अगर किसी भी डीडीसी पैनल का, यानी कि बीएमएस जो पैनल होता है, आपको तो मतलब उतना जानकारी नहीं रहेगा डीडीसी पैनल का, फिर भी नॉलेज ले सकते हैं। मेरा डीडीसी पैनल के बारे में बहुत सारा वीडियो बना हुआ है, बीएमएस पैनल जो है वो भी बहुत सारा वीडियो बना हुआ है, तो पुराना वीडियो मेरा देख सकते हैं। कम्युनिकेशन अगर कट जाए, किसी भी स्थिति में आपका पैनल का कम्युनिकेशन कट जाए तो उस स्थिति में क्या करेंगे आप, ये भी सवाल आपसे पूछा जाएगा। आपका बीएमएस पैनल में कम्युनिकेशन कट गया तो क्या करेंगे आप, तो भी आपको सुपरवाइजर को इन्फॉर्मेशन कर देना। आपको मतलब कोई पता नहीं, कम्युनिकेशन कट गया तो सुपरवाइजर को बोलिए, वो अगला प्रोसेस बताएगा क्या करना क्या नहीं। उसके बाद बीएमएस जो पैनल है उसमें यदि आपका उसमें यूपीएस सप्लाई चाहिए तो यूपीएस सप्लाई में कोई दिक्कत है, यानी कि जो यूपीएस सप्लाई हो सकता है आपका एमसीबी ट्रिप कर रहा है, शॉर्ट सर्किट हो रहा है, पैनल बंद हो जा रहा है, ये भी क्वेश्चन किया जा सकता है, तो क्या करेंगे आप। यहाँ भी वही चीज़ आपको लगाना है, सीनियर को इन्फॉर्मेशन कर देना। आप टेक्नीशियन नहीं है, एचवीएसी का नॉलेज है, फायर का नॉलेज है, बीएमएस ऑपरेटर का नॉलेज है, तो आपका पास नॉलेज है, प्रैक्टिकल कुछ मतलब वायरिंग या कुछ चेंज वगैरह या कुछ नहीं करना है, आपको सीनियर को इन्फॉर्मेशन कर देना है। अब सीनियर जो बताएगा उससे फिर आपको ही करना पड़ेगा, बोलेगा डीडीसी पैनल में जाइए, वहाँ पर देखिए क्या क्या स्थिति है, फिर बताइए, तब आप फिर आगे का प्रोसेस कर सकते हैं। और भी जैसे बात पूछा जा सकता है कि बिल्डिंग में आग लग गया अचानक, ठीक है, तो आप क्या करेंगे। बीएमएस रूम पे पैनल है तो वहाँ पर आपको जानकारी ये दिया जाएगा, कोई अगर स्थिति में आपका फायर अलार्म जो आ जाता है तो आप मतलब आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कौन सा लोकेशन में है। ये तो मतलब फ़ोन में हम लोग का तो नहीं ना बताएगा कि फायर अलार्म सिस्टम रिलीज हो गया या आग लग गया बिल्डिंग में, तो फ़ोन में नहीं दिखाएगा। फायर अलार्म जो पैनल है वहाँ जाना पड़ेगा। फायर अलार्म का पैनल ड्रॉ करता है बीएमएस में कि अलार्म आ गया कोई। आप यदि दूसरा फ्लोर में आपका फायर अलार्म पैनल है उसका कम्युनिकेशन केबल बीएमएस सिस्टम में जोड़ देता है, तो थ्रो करेगा आपका बीएमएस में। और
आपको मैनुअली जाके चेक करना पड़ेगा उसका डिस्प्ले में फायर अलार्म पैनल का कि कौन सा लोकेशन में, कौन सा डिटेक्टर में आग लगा है, कौन सा लोकेशन में, कौन सा फ्लोर में। इसे फ्लोर में मान लीजिए ज़्यादा जोन रहता है आपका, अलग अलग मतलब एक जोन में आपका 150 डिटेक्टर है, दूसरा में 150, दूसरा में, तीसरा में 150, तो उस जोन का भी बताएगा। जोन अगर दिया रहेगा कि जोन नंबर, जोन 3, जोन 1, डिटेक्टर नंबर 140, 130, उतना एड्रेस बैठा हुआ है तो बताएगा और वो अलार्म आएगा। तो तुरंत आपको बताना है सुपरवाइजर, सीनियर कोई अगर फायर सेफ्टी वाला है उनको, ऐसा मतलब आप पहले ही जानकारी दे देगा कि क्या करना है आपको। तो ये सवाल भी पूछा जा सकता है आपसे कि अगर बिल्डिंग में आग लग गया तो बीएमएस में आपका जो बचा हुआ ऑपरेटर है तो आप क्या करेंगे। तो यदि बताया जाएगा कि मैं फायर अलार्म पैनल में जाकर चेक करेंगे कितना नंबर का एड्रेस आपका डिटेक्टर जो कौन सा लोकेशन में आग लगा है तो उसके बारे में जानकारी देंगे। अगर बीएमएस में सिस्टम में हमको बताएगा, थ्रो कर देगा, अगर बीएमएस सिस्टम में इंक्लूड किया हुआ रहेगा तो मैं इन्फॉर्मेशन दे दूँगा सुपरवाइजर को, फायर सेफ्टी वाला को। तो ये हो गया। पूछा जा सकता है फायर हाइड्रेंट पंप क्या काम करता है, तो फायर हाइड्रेंट पंप का बारे में भी जानकारी ले लीजिएगा, क्योंकि जब आपका बिल्डिंग में आग लग जाता है तो उसके बाद फायर हाइड्रेंट पंप ही मतलब काम आता है। उसका पूरा स्प्रिंकलर आपका, जैसे हम लोग डिटेक्टर फायर अलार्म सिस्टम में लगाते हैं तो उस तरह का उसी लोकेशन पे आपका स्प्रिंकलर लगा दिया जाता है, तो आग लगने से वो रिलीज हो जाता है ऑटोमेटिक, उसका केमिकल फट जाता है, फिर पानी गिरने लगता है फुहारा का टाइप। ये बहुत सारा आप देखे होंगे, तो ये तो आपको जानकारी होना चाहिए फायर हाइड्रेंट पंप का ये काम है। उसके बाद आपका सीसी कैमरा मॉनिटरिंग कैसे किया जाता है, क्या क्या जानकारी होना चाहिए सीसी कैमरा में, एड्रेसेबल में क्या क्या करता है। जैसे मतलब नॉर्मल वाला यहाँ पर आपका नहीं पूछेगा, क्योंकि नॉर्मल वाला जो सबको जानकारी है, पीटीजेड एक बताएगा कि एक कैमरा लगा हुआ है, पीटीजेड कैमरा कैसे काम करता है उसके बारे में जानकारी ले लीजिएगा। तो ये कैमरा का हो गया। और एक बात, जैसे कि मतलब किसी भी मतलब एचयू बंद हो गया तो मतलब ट्रिप हो गया है, ठीक है, अलार्म आ रहा है, एचयू बंद हो गया, ट्रिप हो गया, तो यहाँ भी आपको सुपरवाइजर को जानकारी देना है। कोई भी चीज़ आपका ट्रिप हो गया, बंद हो गया, इन्फॉर्मेशन सुपरवाइजर, उसके बाद ही आगे का प्रोसेस। अब आपसे पूछा जा सकता है कि पानी का बीएमएस में पानी का जो वाटर सिस्टम है, प्लम्बिंग सिस्टम है, कोई आपका 30 फ्लोर में आपका टंकी है और आपका टंकी जो है नीचे में, नीचे से ऊपर उठाना है, तो ये सारा चीज़ जो है आपका ऑटोमेटेड रहता है, यानी कि पानी ख़त्म हो गया मोटर चालू हो गया। लेकिन और भी इसमें इंक्लूड किया हुआ रहता है, उसमें आपका लेवल सेंसर लगा हुआ रहता है, वाटर का जो लेवल है ये सारा इंस्टॉल किया रहता है, तो वाटर लेवल भी बताता है। तो वाटर लेवल स्विच, सेंसर अलग होता है, स्विच अलग होता है। स्विच आपका जो है फ्लोट स्विच वो ऑपरेट करेगा, ऑन ऑफ करेगा ऑटोमेटिक, लेकिन सेंसर जो है आपका उस आपका टैंक में पानी कितना है ये बताएगा। जो आपका अल्ट्रासोनिक सेंसर है और भी लेवल सेंसर रोक टाइप का लगा हुआ था, तो लेवल आपका बताएगा कितना आपका लेवल का पानी है, और टंकी का पूरा सारा चीज़ इसमें बीएमएस में जोड़ देता है, इतना फुट का, इतना स्क्वायर फीट का, सब कुछ डिटेल चल के उसका ग्राफिक्स बना देता है, तो सारा चीज़ शो करता है। तो जो मुख्य क्वेश्चन रहेगा, बीएमएस सॉफ्टवेयर हो गया, फिर आपका कंट्रोल कैसे किया जाता है, मॉनिटरिंग कैसे किया जाता है, स्टेटस कैसे लिया जाता है, फिर आपका एचयू, एफसीयू या एचआरडब्ल्यू क्या है, चिल्लर क्या होता है, और आपका फायर अलार्म सिस्टम क्या होता है, एक्सेस कंट्रोल सिस्टम क्या होता है, फिर आपका सीसी कैमरा डाटा, ये सब का, फायर हाइड्रेंट पंप, ये सब का बेसिक नॉलेज आपको जरूर चाहिए, बेसिक नॉलेज जरूर चाहिए। और बीएमएस का डीडीसी पैनल का क्या काम होता है, या बीएमएस में कौन सा पैनल इंस्टॉल किया जाता है, कौन सा पैनल इस्तेमाल करता है, तो ये सब का बेसिक नॉलेज आपको चाहिए। और जैसे आपको कंप्यूटर चलाना आना चाहिए, कंप्यूटर के बारे में जानकारी होना चाहिए। ऐसे नहीं कि जैसे मतलब कंप्यूटर के बारे में कुछ नहीं जानते हैं, बाकी सब कम जानते हैं, लेकिन आप कंप्यूटर का भी नॉलेज ले लीजिएगा। कंप्यूटर सीखने में ज़्यादा दिन समय नहीं लगता है, उसका भी नॉलेज ले लीजिएगा कैसे क्या क्या है। और इम्पोर्टेंट ये हो जाता है सबसे कि मतलब आपका एक्सपीरियंस, कोई भी काम में रखता है इंडिया में तो एक्सपीरियंस पहले चाहिए, या गोल्फ यूरोप कहीं भी एक्सपीरियंस का बिना आपका कहीं पर काम नहीं है, नहीं तो आप फ्रेशर है, एक्सपीरियंस नहीं है तो यानी कि फ्रेशर है। तो ये मतलब मेन समस्या हो जाता है, मेन प्रॉब्लम ये हो जाता है कि मतलब एक्सपीरियंस, अब मैं नया हूँ मान लीजिए, ऑपरेटर के लिए जाएंगे तो हमसे एक्सपीरियंस मांगेगा, पहले बीएमएस ऑपरेटर आप कहाँ थे, कितना दिन का एक्सपीरियंस है, तो मैं काम ही नहीं किया हो बीएमएस ऑपरेटर का, तो एक्सपीरियंस कहाँ से लाऊंगा। तो इसलिए छोटा छोटा जो प्रोजेक्ट है उसमें एचवीसी का जो काम होता है उसमें जोड़िए, या एचवीएसी का जो मेंटेनेंस काम होता है उसमें काम कीजिए। तो और जो बिल्डिंग में आपका बीएमएस है उसमें जाके कीजिएगा, तो बीएमएस का और ऑपरेटर का जो वहाँ काम करता है तो उनसे पूछताछ कीजिए, और वहाँ से उस कंपनी से, उस वेंडर से, एचवीएसी का जो वेंडर होगा, ब्लू स्टार, वोल्टास जो भी है, तो वहाँ से एक्सपीरियंस निकालना पड़ेगा। या आपका बिल्डिंग का जो ओनर है तो उस कंपनी से, कोई भी आपका बिल्डिंग जो बनाए वहाँ से एक्सपीरियंस निकालना पड़ेगा, 2 साल 1 साल ज़रूर वहाँ आपको काम करना पड़ेगा। एचवीएसी में कीजिए या बीएमएस में कीजिए, एचवीएसी टेक्नीशियन, चिल्लर टेक्नीशियन, बहुत सारा वहाँ पर मेंटेनेंस का काम होता है, तो मेंटेनेंस में वहाँ पर रहिए, तो आपका बीएमएस ऑपरेटर का वहाँ पर जो एक्सपीरियंस है निकाल सकता है। नहीं तो डायरेक्ट आप तो मतलब बीएमएस ऑपरेटर का आपको जॉब नहीं मिलेगा, क्योंकि फ्रेशर है आप, और नहीं तो फ्रेशर में वहाँ पर ज्वाइन कीजिए और बीएमएस ऑपरेटर क्या क्या काम करता है वो सब देखते रहिए, फिर कीजिए, उसका साथ में रहना पड़ेगा तभी होगा। लेकिन बड़ा बड़ा बिल्डिंग में ये सबका अलग अलग काम होता है, थोड़ा ये ध्यान रखना।
तो मैंने बीएमएस ऑपरेटर का जो इंटरव्यू दिया है और पास किया है, अभी इंटरव्यू दे के फिर वो ऑपरेटर का जॉब कर रहा है, तो उनसे मैं बात किया हूँ। और ये जो है दूसरे कंट्री का है, इंडिया का नहीं है, दूसरे कंट्री का है, तो उनसे सारा चीज़ मैं पूछताछ किया हूँ। लेकिन क्या है कि मतलब पूछताछ तो किया है, मेरा वॉइस जो है ये रिकॉर्डिंग हुआ है और उनका वॉइस जो है रिकॉर्डिंग नहीं हुआ है। तो आपको समझ में ज़रूर रहेगा क्या क्या मैंने पूछताछ किया हूँ। तो चलिए उनका भी बात आपको सुनवा देते हैं। को मतलब बीएमएस ऑपरेटर का जॉब कैसे मिला है, ठीक है, क्या क्या क्वेश्चन किया गया, ये सब हम पूछेंगे, ठीक है ना। ये मतलब जैसे आपको बीएमएस ऑपरेटर का जॉब कैसे मिला है, क्या क्या इसके लिए तैयारी करना पड़ा, और सैलरी वगैरह अभी कैसे देता है, और क्या क्या काम अभी करना पड़ता है आपको, है ना। और आप पूछिएगा कि टेक्नीशियन में क्या क्या काम करना पड़ता है, बीएमएस टेक्नीशियन में, यही सब जानकारी, है ना। तो एक डेट बनाएंगे, डेट फिक्स किया जाएगा, कोई मतलब जब आप ड्यूटी पे जब रहेंगे तब, और मैं भी ड्यूटी में रहूँगा तब बात किया जाएगा, है ना। ठीक है, और खाना पीना हो गया ना। 8 बजे ड्यूटी, तो आप बीएमएस ऑपरेटर में गोल्फ तरफ क्यों नहीं गया, गोल्फ। एक, हाँ हाँ, बिजली वाला, मैं भी पहले इलेक्ट्रिशियन था। इलेक्ट्रिकल भी कर रहा हूँ। हाँ हाँ हाँ, क्योंकि देखो इधर अपना कंट्री में पैसा उतना नहीं मिलता है, गोल्फ वगैरह जाएंगे तो उधर ज़्यादा पैसा मिलेगा, है कि नहीं। हाँ, 2 साल एक्सपीरियंस बना के जाइएगा तो अच्छा होगा, पूरा नॉलेज हो जाएगा। और हाँ, मैं इंडिया में हुआ, मेरा पास प्रॉब्लम यह है कि मैं कोई आईटीआई नहीं किया हूँ और डिप्लोमा भी नहीं किया हूँ, तो इसलिए मैं अप्लाई नहीं करता हूँ गोल्फ के लिए। मेरा मतलब एजुकेशन आईटीआई नहीं, आईटीआई तो चाहिए ना गोल्फ जाने के लिए, डिग्री। हाँ, आपने किया है ना आईटीआई, वो जो इलेक्ट्रिकल का जो पढ़ाया जाता है। हाँ हाँ, तो वेरी गुड वेरी गुड। हाँ, डिप्लोमा चाहिए। हाँ, डिप्लोमा है तो नो प्रॉब्लम, कोई दिक्कत नहीं है। इंजीनियरिंग भी कर रहा है। हेलो, आप इंजीनियरिंग भी तैयारी कर रहे हैं ना साथ में। हाँ, तो इंजीनियरिंग तब कंप्लीट कीजिए इधर, ये मतलब आपका वहाँ पर इंजीनियरिंग कंप्लीट कीजिए, और डिप्लोमा तो ये है, ऑपरेटर का जब है तो उधर मतलब साथ में इधर यदि आप काम करते करते सुपरवाइजर का अगर लेवल मिल जाए तो अच्छा है, तब उधर जाके ज़्यादा पैसा मिलेगा, और टेक्नीशियन में जाएंगे तो वही मतलब 40,000 50,000 इतना कुछ सैलरी मिलेगा, बाकी इंजीनियर में जाएंगे तो 70-80 का आसपास मिलेगा बीएमएस इंजीनियर पे। हाँ, और और चांसेस ज़्यादा बढ़ जाएगा, गोल्फ में जाके 3 साल काम कर लीजिएगा ना, तो यूरोप कंट्री जाएंगे तो उधर ज़्यादा और मिलेगा, 2-3 लाख रुपया मिल जाता है। हाँ, तो पहले लेकिन गोल्फ में एक्सपीरियंस बनाना पड़ेगा, गोल्फ का एक्सपीरियंस है, यूरोप कंट्री में जाने के लिए गोल्फ का एक्सपीरियंस जरूरी है। हाँ, तो वो हाँ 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 हाँ। हम्म। हाँ, मेरा चैनल तो मोनेटाइज हुआ है, बट बीएमएस का ज़्यादा लोग देखते नहीं है, है ना। इंडिया में भी सेम वैसे ही है, ज़्यादा नहीं है, मतलब देखते करता है कि मतलब उतना व्यूज़ नहीं आता है चैनल पे। सैलरी बात करें तो आपका पास यदि आईटीआई रहता है, आईटीआई या डिप्लोमा रहेगा तो आपका 25,000 इंडियन सैलरी मिलेगा। और जैसे हम लोग का 25 मिलता है। एक्सपीरियंस लेकिन चाहिए, एक्सपीरियंस आपको कम से कम 5 या 5 साल का एक्सपीरियंस चाहिए चाहिए। एक्सपीरियंस नहीं रहेगा तो मतलब सैलरी नहीं मिलेगा। और मतलब हार्ड वर्क वाला लड़का चाहिए, हार्ड वर्क जो मतलब पूरा कंडक्ट हो गया, केबलिंग हो गया, पैनल टर्मिनेशन, डिवाइस इंस्टॉलेशन, ये फुल नॉलेज होना चाहिए, तब ना सैलरी मिलेगा उतना, नहीं तो फिर 15,000 मिलेगा। मैट्रिक माइनस, मैट्रिक क्लास नहीं, मैट्रिक कंप्लीट नहीं हुआ। 5 साल हो गया, 5 साल से ज़्यादा ही हो गया। हम्म। दूसरे शहर में बोले तो
2500 किलोमीटर दूर। बहुत दूर है घर से। और उधर आपको सैलरी कितना मिलता है? आपको ऑपरेटर का सैलरी कितना मिलता है? 35,000 पाकिस्तान में। हम्म, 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 35 तो सैलरी अच्छा है ना? हाँ, लेकिन डिप्लोमा चाहिए, विदाउट डिप्लोमा में नहीं देगा ना? नहीं देगा। हाँ, रखेगा नहीं उन लोग विदाउट डिप्लोमा में। हाँ, गोल्ड चला जाएंगे तो, लेकिन वो इंजीनियरिंग कंप्लीट करके जाइएगा, ठीक है? हाँ, क्योंकि उसको आधा में नहीं छोड़ देना है। इंजीनियरिंग पूरा कंप्लीट करके जाइएगा तो उधर आपको सैलरी ज़्यादा होगा, और काम के लिए मतलब आप एप्लीकेशन डाल सकते हैं कि मैं इंजीनियरिंग कंप्लीट किया हूँ, साथ में ऑपरेटर का भी जॉब किया हूँ, एक्सपीरियंस है मेरा पास, है कि नहीं? ये तो आप बोल सकते हैं ना। तो जिनका पास भी काम करेंगे तो वहाँ समझ जाएंगे कि लड़का इंजीनियरिंग कंप्लीट है, साथ में एक्सपीरियंस भी है, तो सैलरी का डिमांड उसमें ज़्यादा बढ़ेगा। और ठीक है, तो एक दिन डेट बनाते हैं, ठीक है? डेट बना के फिर आएंगे और यही सब सवाल किया जाएगा, ठीक है ना? अभी तो खाना उना खाएंगे। अभी ड्यूटी 8 बजे आया हूँ, ड्यूटी से 8 बजे आया हूँ। तो एक बात जान लीजिए, पाकिस्तान में ये बीएमएस ऑपरेटर के लिए इंटरव्यू में गया तो ज़्यादा कुछ क्वेश्चन वगैरह नहीं किया गया था। नॉर्मली इनको जानकारी दे दिया ये सब कैसा एचबी सिस्टम के बारे में, डीटीसी पैनल, बीएमएस पैनल, नॉर्मल क्वेश्चन पूछा गया है तो इसका जानकारी दे दिया तो इनको बीएमएस ऑपरेटर का जॉब मिल गया है और काम कर रहा है अभी बंदा। तो आप सबसे पहले घबराना नहीं है, ठीक है? एक बार जाइए, क्या क्या क्वेश्चन कर रहा है कोई दिक्कत नहीं है, दूसरा बार जाइए, लेकिन आप कंप्यूटर वगैरह सीख लीजिएगा। और जो जो मैं बताया हूँ ये सारा चीज़ आपका गूगल में उपलब्ध है, सर्च करके आपको मिल जाएगा जो कोई भी। और बाकी कोई भी आपको सवाल का जवाब चाहिए तो मेरा तो दिया हुआ है नंबर पर पूछताछ कर सकते हैं। और यदि आप पुराना कहीं जगह पे काम कर रहा है, नया जगह में बीएमएस ऑपरेटर के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो भी आप कर सकते हैं। बहुत सारा आप गोल वगैरह में इसका रिक्वायरमेंट है, तो आप अप्लाई कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। नया जगह में काम करने जाएंगे तो सैलरी बढ़ा के मिल सकता है। एक्सपीरियंस आपका जिस हिसाब से, उस हिसाब से आपका पैसा दिया जाता है, यानी कि जो काम करेंगे उसका, बीएमएस ऑपरेटर का, उसका पैसा दिया जाएगा। तो जो कोई भी अब मेरा वीडियो देख के ऑपरेटर के लिए इंटरव्यू में जाएंगे, क्वेश्चन जो कुछ भी करेगा सारा जानकारी ये कमेंट में आप लिख सकते हैं। जो कुछ मैंने नहीं बताया वो भी लिख सकते हैं कि ये क्वेश्चन मुझे किया था, तो बीएमएस ऑपरेटर के लिए जाएंगे तो ये ध्यान रखिएगा। तो वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। धन्यवाद।